दोस्तों, अगर आपको जन्नत देखनी है तो माथेरन ज़रूर आइए। और इस तरफ देखिए कितने सुंदर व्यू है यहाँ पर, नेचुरल एनवायरनमेंट, बिल्कुल जंगल के बीचों बीच लोगों के घर हैं, होटल्स हैं। और जब बारिश होती है तो यहाँ पर ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा हो जाता है, हल्की हल्की धुंध होती है। तो प्लीज़ एक बार यहाँ पर आएँ और अपने ज़िंदगी को सफल बनाएं।